हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय मम्मा चैनल। देखिए यहाँ पर मम्मा पार्क के लिए बना रही है दवाई, खांसी की दवाई। पार्क हो रही है खांसी। मम्मा अनियन है, जिंजर जिंजर काली मिर्च ले रही है और मेरी आंख में चला गया अदरक। मम्मा अनियन। मेरे साथ दुर्घटना घट चुकी है फ्रेंड्स, मेरी आइज में ये चला गया था। देखिए फ्रेंड्स, मम्मा अनियन काली मिर्च और वो ले रही है शहद। क्या बना रही है? और मम खांसी की दवाई बना रही है पार्थ के लिए, और पार्थ को हो रही है खांसी। और अभी मम्मा जिंजर को रस निकाल रही हूँ। हाँ, जिंजर को निकलेगा तो। पीस रही है मम्मा, जिंजर को पीस रही है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स। सो गाइस, मैं यहाँ पर पार्थ की दवाई बना रही थी। पार्थ को हो रही है, आप सबको पता ही है, बहुत ज़्यादा खांसी। तो मैंने यहाँ पर अदरक को अच्छे से कूट के उसका रस निकाल लिया है, और काली मिर्च को मैंने भूना है, उनको पीसा है, और इसमें शहद मिक्स करूँगी। तो ये है खांसी का रामबाण उपाय। मैं सोच रही हूँ इससे पार्थ को कुछ आराम मिलेगा, तो हो सके आराम मिल जाए। वैसे मैंने जिससे भी सुना है उसको इसका आराम मिलता है। और वानी ने शूट किया है यहाँ पर वीडियो। वो बोल रही थी लाओ मम्मा आपकी वीडियो बना देती हूँ, आप खांसी की दवाई बना रही हो। जैसा भी उल्टा सीधा जैसा भी उसने शूट किया है। और अभी हो रही है रात, और मेरी आंख में एक बार तो जब मैं अदरक को कूट रही थी उसका रस मेरी आंख में चला गया था। ऐसे पंगे मेरे साथ होते ही रहते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, एंड न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। और ऐसी दवाई आप भी बना कर देखना एक बारी, बहुत असरकारक है ये। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। चलो फिर टेक